HVAC टेक्नोलॉजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों आज हम सेंट्रीफ्यूगल चिलर्स के बारे में बताएंगे आपको, ये चिलर्स कैसे काम करते हैं और इसके जो मेन पार्ट्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं। तो वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले इसके कंट्रोल पैनल पे आप देख रहे हैं 9.1 इसका जो चिल्ड वाटर है वो लिविंग टेम्परेचर है, जो रिटर्न टेम्परेचर है वो 14.8 और इसी तरह 27 जो हमारे कूलिंग टावर का टेम्परेचर है और 32 जो कूलिंग टावर का टेम्परेचर है। तो दोस्तों ये इसका मेन इलेक्ट्रिकल पैनल है। इसके नीचे वाले हिस्से में जिसके कंट्रोल पैनल है इसके नीचे एवेपोरेटर है जो शेल एंड ट्यूब टाइप एवेपोरेटर होता है, और इसके ऊपर वाले हिस्से पे कंप्रेसर है जो सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर कहलाता है। सेंट्रीफ्यूगल जैसे आपको पता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो दायरे से अपने की दूर की तरफ जो फोर्स होती है उसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है। ये इसकी सक्शन लाइन है जो इंसुलेटेड है। उसके बाद ये इसकी डिस्चार्ज लाइन है, ये आप देख रहे हैं जो हमारे जो रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करके हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट को हमारे कंडेंसर में भेजेगी और कंडेंसर से फिर ये लाइन के ज़रिए एक्सपेंशन वाल्व के से होते हुए हमारे एवेपोरेटर में ये छोटी लाइन के ज़रिए एवेपोरेटर में स्प्रे होगी। दोस्तों इस वीडियो को समझने के लिए आपको 2-3 साइकिल समझना ज़रूरी है। उससे पहले मैं बात कर लूँ, एक साइकिल होता है हमारा रेफ्रिजरेशन साइकिल और दूसरा चिल्ड वाटर और तीसरा वो हमारा कूलिंग टावर का जो साइकिल होता है। इन तमाम साइकिल को समझ लेंगे तो फिर हमें इस वीडियो को समझने में आसानी होगी। ये आप देख रहे हैं सबसे पहले जो लो रेफ्रिजरेंट होती है वो हमारे एवेपोरेटर से सक्शन लाइन के ज़रिए हमारे कंप्रेसर में आएगी। कंप्रेसर हाई प्रेशर इस लाइन से डिस्चार्ज करेगा रेफ्रिजरेंट को, हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट को, तो वो हमारे कंडेंसर में चली जाएगी। ये आप देख रहे हैं ये इसका कंडेंसर है, शेल एंड ट्यूब टाइप कंडेंसर है। ट्यूबों में से आपको पता है कूलिंग टावर का पानी गुजर आता है। ये आप देख रहे हैं जो कूलिंग टावर का ठंडा पानी यहाँ से इन होगा और दूसरी साइड से इसका कूलिंग टावर का जो पानी है वो हमारा आउट हो जाएगा। तो हमारी जो हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट थी वो ठंडी होके लिक्विड फॉर्म में इसके नीचे वाले हिस्से में इसकी इकट्ठी हो जाएगी। जो रेफ्रिजरेंट लिक्विड फॉर्म में आ जाएगी वो हमारे एक्सपेंशन वाल्व के ज़रिए हमारी जाएगी एवेपोरेटर में। या देगा एक जगह से क्योंकि कूलिंग टावर का पानी गुजर रहा है तो वो रेफ्रिजरेंट की हीट लेके दोबारा गर्म होकर वो वापस कूलिंग टावर में चला जाएगा और कूलिंग टावर उस पानी को दोबारा ठंडा करके दोबारा ये साइकिल हमारा कंडेंसर का जो वो कूलिंग टावर और कंडेंसर का साइकिल वो कंप्लीट हो जाएगा। ये इसकी कंप्रेसर की मोटर है जो इसके कंप्रेसर को चलाती है, बैरिंग्स, और इसके बाद इसमें लुब्रिकेशन के लिए ऑयल वगैरह इस्तेमाल किया जाता है। तो उसके बाद ये रेफ्रिजरेंट लिक्विड लाइन के ज़रिए आप छोटा पाइप देख रहे हैं इसके ज़रिए एक्सपेंशन वाल्व से होते हुए हमारे दूसरी साइड जो शेल एंड ट्यूब टाइप एवेपोरेटर है ये उसमें चली जाएगी। अब उसमें ये ट्यूबों में से जो चिल्ड वाटर का पानी गुजर रहा होता है और उसके ऊपर ये आप देख रहे हैं ये इंसुलेटेड क्यों है, क्योंकि इसमें कूलिंग का एक सीक्वेंस चल रहा है। लिक्विड रेफ्रिजरेंट स्प्रे हो रही है ट्यूबों के ऊपर, तो वहाँ पे वैक्यूम है और उसके बाद वो रेफ्रिजरेंट ठंडी हो जाएगी और चिल्ड वाटर जो होगा वो ठंडा हो जाएगा और जो रेफ्रिजरेंट होगी वो चिल्ड वाटर की हीट लेके वो वेपर की सूरत में दोबारा सक्शन लाइन के ज़रिए हमारे कंप्रेसर में चली जाएगी। ये हमारा एक रेफ्रिजरेंट साइकिल भी कंप्लीट हो जाएगा। दूसरी साइड से ये चिल्ड वाटर इन हो रहा है जो रेफ्रिजरेंट को गर्म कर देगा, जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट थी उसको दोबारा वेपर में कन्वर्ट करके ये आप देख रहे हैं ये चिल्ड वाटर है ये हमारे एवेपोरेटर में नीचे से इन हो रहा है और ऊपर की साइड से आउट होकर ये दोबारा बिल्डिंग की तरफ जा रहा है जहाँ पे हमारे एयर हैंडलिंग यूनिट वगैरह लगे हुए हैं। एयर हैंडलिंग यूनिट का क्या काम होता है कि वहाँ पे फ़ैन वगैरह लगे होते हैं, वो इन पानी को दोबारा गर्म कर देंगे। कमरे की हीट एयर से वो दोबारा चिल्ड वाटर जो होगा वो गर्म होकर दोबारा एवेपोरेटर में आएगा। तो ये एक साइकिल जो चिल्ड वाटर का होगा वो भी कंप्लीट हो जाएगा और कूलिंग टावर का होगा वो भी कंप्लीट हो जाएगा और रेफ्रिजरेशन साइकिल होगा वो चिलर का होगा वो भी कंप्लीट होके ये आप देख रहे हैं ये एक साइकिल रेफ्रिजरेशन का इस चिलर में कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों ये चिल्ड वाटर का साइकिल इस तरीके से काम करता है। ये वाटर कोल्ड चिलर और एक कोल्ड चिलर में डिफरेंस क्या होता है कि जो कंडेंसर होता है वो हमारा रेफ्रिजरेंट उसको ठंडा करती है। इट्स मीन के जो रेफ्रिजरेंट होगी वो हमारे कूलिंग टावर से कंडेंसर की रेफ्रिजरेंट वेपर हाई रेफ्रिजरेंट होती है वो हमारे कूलिंग टावर के पानी से ठंडा होती है और एयर कोल्ड कंडेंसर में वो
जो रेफ्रिजरेंट होगी वो हमारे फैंस की एयर से, मतलब कि एयर से ठंडी होगी, फ़ैन से रेफ्रिजरेंट वगैरह को ठंडी होगी। तो ये आप देख रहे हैं, ये अगर हम सर्विस वगैरह करनी है तो इसको हम साइडों से करके इनके ट्यूबों की सर्विस वगैरह कर सकते हैं। और ये एवापोरेटर इंसुलेटेड होता है कंप्लीट, क्योंकि यहाँ पे मॉइस्चर वगैरह आ जाएगा अगर तो इंसुलेट वगैरह नहीं होगा। और इसके अलावा इसके ऊपर जो रेफ्रिजरेंट चार्ज करने के लिए वो वाल्व वगैरह लगाए जाते हैं। और अगर रेफ्रिजरेंट स्टोर वगैरह करने, ये आप देख रहे हैं, ये चिल्ड वाटर का साइकिल है। जो चिल्ड वाटर की लाइनें हमारी बिल्डिंग जा रही है। और ये कूलिंग टावर के पंप वगैरह हैं, जो कूलिंग टावर के पानी को कूलिंग टावर से लेके हमारे चिल्ड में से गुजार के दोबारा हमारे कूलिंग टावर के पानी को कूलिंग टावर तक पहुंचाते हैं। और ये चिल्ड वाटर के पंप हैं, जो चिल्ड वाटर के साइकिल को थ्रू आउट द बिल्डिंग लेके और वापस हमारे चिल्डर में से चिल्डर के एवापोरेटर, शेल एंड ट्यूब टाइप एवापोरेटर में से गुजार के ठंडा करके इसको दोबारा बिल्डिंग में, और बिल्डिंग में दोबारा वहाँ पे एयर हैंडलिंग यूनिट वगैरह एफसी वगैरह लगे हुए हैं, वो कमरे की हीट लेके दोबारा गर्म हो जाएगा पानी और दोबारा इस चिल्डर में आ जाएगा। इस दौरान जब पानी वगैरह की कमी वगैरह हो गई है, कहीं पे अगर लीकेज वगैरह माइनस, तो उसके बाद अगर ये पानी कम हो जाता है हमारे चिल्ड वाटर सिस्टम में, तो उसको एक्सपेंशन टैंक वगैरह में से कंप्लीट दोबारा रिफ़िल किया जाता है। ये हमारे एक्सपेंशन टैंक है जो हमारे इस पानी की कमी को दोबारा पूरा करते हैं। जो हमारे चिल्ड वाटर क्लोज साइकिल में हमारा चिल्ड वाटर क्लोज होता है, उसको ये एक्सपेंशन टैंक के ज़रिए हम पानी को दोबारा फिल करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए।